हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं जुपेक। हेलो फ्रेंड्स, हेल्थी आउटलेट चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले जुपेक्स फोर्ट सिरप, जो कि अमील फार्मा का है। ये 100 ml का है। इसकी MRP 158 रुपये है। ये आपको सभी मेडिकल स्टोर पे मिलेगी और आयुर्वेदिक मेडिकल पे भी आसानी से मिलेगी। इसका यूजेज सांस लेने में तकलीफ़, स्मोकिंग, बीड़ी सिगरेट पीने वालों को खांसी वासी के लिए भी यूज़ किया जाता है। एलर्जी की खांसी, बलगम, कोल्ड, इम्यूनिटी बूस्ट, इस सब के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें इंग्रेडिएंट है तुलसी, वसंत, कोलाजन, हंसराज, पीपली, सूती, बहुत सारी मेडिसिन इसमें है। इसका यूज रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, और ये कफ एसोसिएट विद क्रॉनिक ब्रोंकोलाइटिस, फेरेंजाइटिस, congestive, smoker, allergy cough, fight infection of vital, relieves sore throat, cough, clear mucus congestion, check allergic, fight infection of viral origin। ये एंटीवायरल, जो फाइट एंटी इन्फेक्शन, इम्प्रूव वेंटिलेशन, ब्रीथिंग, reduce inflammation of the respiratory tract, relieves chest congestion, expels of mucus, fight respiratory allergic, soothes and sore throat, इस सब के लिए यूज़ किया जाता है। इसका डोजेस 12 साल के बच्चों को 5 ml सुबह और 5 ml शाम को देना चाहिए, और एडल्ट को 10 ml सुबह और 10 ml शाम को खाना खाने के बाद देना चाहिए। इसका साइड इफ़ेक्ट ये आयुर्वेदिक है, तो इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। कभी हो जाए तो मतली और इचिंग हो जाए तो बंद कर देना चाहिए और अपने डॉक्टर को सलाह लेनी चाहिए। कोई भी दवा लंबे समय तक चालू नहीं रखनी चाहिए। डायबिटीज़ और प्रेगनेंसी वुमेन को डॉक्टर को पूछ के लेना चाहिए। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं शॉर्ट वीडियो बनाता हूँ जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। ये खांसी के लिए बहुत अच्छा सिरप है, आयुर्वेदिक भी है और आयुर्वेदिक कफ सिरप है,